मेरा नाम वीरेंद्र कुमार निर्वाल है। अमरोया में रहता हूँ। मुझे हरीनिया की शिकायत 1 महीने से थी। मैं डॉक्टर मल्होत्रा जी से मिला एपेक्स हॉस्पिटल में, और उन्होंने मुझको सलाह दी और रोबोट से उन्होंने मेरा ऑपरेशन किया। मुझे कोई परेशानी किसी प्रकार की नहीं है। मुझे अगले दिन उन्होंने छोड़ दिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कोई दिक्कत किसी प्रकार की नहीं आई। वो अस्पताल का व्यवहार, कर्मचारी बहुत अच्छे लोग हैं। डॉक्टर साहब का व्यवहार अति उत्तम है।